बारिश के पानी से नेपाल का बहुत बुरा हाल हो चुका है दोस्तों। आप लोग इस वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं कितना पानी लगा हुआ है। देख सकते हैं आप लोग, ये कंपनी है सनराइज मिल है जो कि पूरा पानी से डूब चुका है, देख सकते हैं आप लोग। और हम लोग फिर भी इसी कंपनी में अभी भी काम कर रहे हैं। आप लोग इस वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं, यही कंपनी है जहाँ हम लोग काम करते हैं। और ये मेन गेट है, ये मेन गेट है जो कि पूरा डूब चुका है। और हम लोग देख सकते हैं आप लोग पानी में ही चल रहे हैं, यही रास्ता है दोस्तों। और इधर ट्रक व्रक लगा हुआ है, देख सकते हैं आप लोग। ठीक है, हमारा बिहार का क्या हाल है आप लोग अपना राय कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। जो बिहार में बारिश हो रहा है या नहीं हो रहा है। आप लोग हम लोग नेपाल का